आज हम बनाएंगे फ्राइड राइस। आइए बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक बड़ा कटोरा बासमती राइस लिया, इसे 2 बार धो के पानी में चढ़ा दिया है। पानी थोड़ा ज़्यादा रखा है, इतना राइस लिया है मैंने। ये जब तक पकेंगे तब तक हम वघार करेंगे राइस की। इसलिए देखिए सब्जियां हैं, पत्ता गोभी, प्याज, गाजर, अदरक और लहसुन और कैप्सिकम मैंने पहले ही काट के रखे थे। इसको वघार लेंगे। और ये स्प्रिंग ऑनियन थे। मैंने बड़ी कढ़ाई ली है, इसको गरम कर लिया है। जब तक ये गरम हो गया है तेल, अब हम इसमें अदरक और लहसुन डालेंगे। सबसे पहले इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब मैंने इसमें प्याज डाले हैं, इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे भी अच्छे मिला लेंगे। फास्ट गैस पे पकाना है ताकि इसका अच्छा स्मोकी फ्लेवर आए। अब मैं इसमें गाजर डाल रही हूँ, इसको भी अच्छे से पका लेंगे। इसमें स्प्रिंग ऑनियन डाले हैं मैंने, थोड़ी देर से भी पका लेंगे अच्छे से। सबको अच्छे से पका लेंगे, मिल जाए तब तक। ऐसे पत्ता गोभी डाली है मैंने, इसे भी अच्छे से पका लेंगे। सब सब्जियों को अच्छे से पका लेंगे जल्द फास्ट गैस पे। कि इस तरह से जल्दी जल्दी सबको मिक्स करना है ताकि ये जले भी नहीं और पक भी जाए। मैंने कैप्सिकम डाली है, इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। ये फ्राइड राइस हम केचप डाल के, सॉसेस डाल के बनाएंगे। एक फ्राइड राइस और बनाओ कि मैं आपको दिखाऊंगी, वो नेक्स्ट मेरे वीडियो में दिखाऊंगी। अब इसमें हम सारी चाइनीज़ में जितनी भी सॉसेस डालती है वो डालेंगे। ये मैंने 1 चम्मच सोया सॉस डाली है। अब इसमें 1 चम्मच चिली सॉस डाल रही हूँ। पहले मैंने डाली थी रेड चिली सॉस थी, अभी ग्रीन चिली सॉस है डाला है। ये थोड़ा सा केचप है, इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो विनेगर भी डाल सकते हैं। थोड़ा केचप और डाला है मैंने, अच्छे से मिला लेंगे सबको। देखिए इस तरह से फटाफट फटाफट हमें मिलाना है। हमारे राइस भी पक गए हैं, 70% तक पक जाएंगे। जब तक तब हमें इसे थोड़ा सा आधा ग्लास पानी डाल के स्ट्रेन कर लेना है। देखिए इस तरह से मैंने स्ट्रेन करके रखा है, इसमें पानी सब निकल गया है। अब हम इसमें राइस डालेंगे और सबको अच्छे से मिला लेंगे। देखिए इस तरह से सबको मिलाना है। हमारे पास चाइनीज वाली कढ़ाई नहीं है, नहीं तो उससे हम सॉटे कर सकते थे। हम इसे इस तरह से मिलाएंगे। देखिए अब स्प्रिंग ऑनियन डाल रही हूँ। तो ये तैयार है हमारे फ्राइड राइस। आप इस तरह से बनाइए, मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए आपको कैसा लगा। सो एंजॉय।